छोटी छोटी कहानियों से बच्चों को अच्छा संदेश भी मिलता है और इंग्लिश वोकैबुलरी भी अपने आप इम्प्रूव होती है। स्टोरीज सुनते सुनते बच्चे नए वर्ड्स समझते और याद रखते हैं। सो लिसन, एंजॉय एंड लर्न इंग्लिश विद स्टोरीज। एक दिन एक एलिफेंट जंगल में स्लो स्लो वॉक कर रहा था। तभी एक लिटिल बर्ड ट्री पर ट्वीट कर रही थी। बर्ड बोली, हेलो एलिफेंट, तुम इतने बिग हो। एलिफेंट हंसकर बोला, यस, आई एम बिग बट आई एम काइंड। अचानक बर्ड नीचे गिर गई। एलिफेंट ने अपनी लॉन्ग ट्रंक से चिड़िया की हेल्प की। बर्ड बोली, थैंक यू एलिफेंट, यू आर माई गुड फ्रेंड। एलिफेंट बोला, ऑलवेज हेल्प स्मॉल फ्रेंड्स। मॉरल ऑफ द स्टोरी, बी काइंड एंड हेल्प अदर्स। दूसरों की मदद करना अच्छी आदत है। तो आज हमने कौन कौन से इंग्लिश वर्ड सीखे, चलिए देखते हैं। एलिफेंट, एलिफेंट मीन्स हाथी। एलिफेंट मीन्स हाथी। बर्ड, बर्ड मीन्स चिड़िया। बर्ड मीन्स चिड़िया। ट्री, ट्री मीन्स पेड़। ट्री मीन्स पेड़। वॉक, वॉक मीन्स चलना। वॉक मीन्स चलना। बिग, बिग मीन्स बड़ा। बिग मीन्स बड़ा। काइंड, काइंड मीन्स दयालु या अच्छा। काइंड मीन्स दयालु या अच्छा। फॉल, फॉल मीन्स गिरना। फॉल मीन्स गिरना। हेल्प, हेल्प मीन्स मदद करना। हेल्प मीन्स मदद करना। फ्रेंड, फ्रेंड मीन्स दोस्त। फ्रेंड मीन्स दोस्त। Don't forget to like, share and subscribe this channel. Thank you.